here. It's due to fog. It's fog. Due It's to fog. the cool weather. It's very cold weather Freezing now. out here in Canada, and we are sailing towards St. John. Now it's cold started. बाहरी ठंड कनाडा के बॉर्डर्स पे, कोस्ट पे, ये देखो कैसे समुद्र से पानी फॉग में बदल के कैसे उड़ रही है। और ये पिंक लाइट उधर की साइड, ठंडा मौसम, ये सारा फॉग उड़ के जा रहा है। बहुत ठंडी है अभी इस टाइम पे, और ये रात के 7:30 बज रहे हैं अभी। ठंडी ठंडी हवा चल रही है, जैसे कि आप वीडियो में सुन ही रहे होंगे। और लोग यहाँ पे मूवी देख रहे हैं, गेस्ट लोग ब्लैंकेट ओढ़ के, कुछ लोग। बढ़िया वेदर है, ठंडा एकदम मौसम, रम वाला। ये सारा फॉग उड़ रहा है जो कि समुद्र से ठंडी हवाएं लेके